is the date today? Today is 12. We will start from first line. Very good morning. Very good morning. Yes, students. First of all, write down date. Today is 12. Writing should be neat and clean. Okay. Listen carefully and look in your notebook. How to write date? 1, okay, and 2. जहां से हमने ए फिनिश किया वहीं से आप क्या करोगे? स्टार्ट करोगे स्लांट रेड लाइन तक लेते हुए वापस ब्रिंग बैक, देन पी बनाना है बेटा, लाइक दिस. राइटिंग शुड बी नीट एंड क्लीन. ओके, हैव यू डन? धानवी, हैव यू डन? नेक्स्ट, जहां हमने पी को छोड़ा है वहीं से आपने स्लांट और आर बनाना है. ओके, आई स्लांट वापस लेके आना है, ब्रिंग बैक एंड यू बनाते हो एल. हैव यू डन? बेटा लास्ट में मैं आपकी नोटबुक चेक करूंगी तो आपने मेरे साथ ही नोट डाउन करना है. यस, आप क्या करोगे? 1 2 3, थर्ड लाइन में स्मॉल आपने क्या लगाना है? कोमा. यस, नेक्स्ट 2 0 2 1 2021. हैव यू डन? यस. आफ्टर दैट आपने क्या करनी है? 2 फिंगर्स रखनी है. 2 फिंगर्स के बाद आप डॉट लगाओगे. एंड व्हाट इज द डे टुडे? व्हाट इज द डे टुडे? टुडे इज मंडे. टुडे इज मंडे. स्पेलिंग ऑफ मंडे. वी विल स्टार्ट फ्रॉम थर्ड लाइन. एम एम को हमने थर्ड लाइन से स्टार्ट किया. 1 2 3 और क्या बनाना है? एम की फॉर्मेशन में. पेंसिल को आपने अच्छे से रीड करना है बेटा, अच्छे से पकड़ना है, ठीक है. एम को हाँ हमने जहां छोड़ा वहीं से स्लांट ओ. मंडे. व्हाट इज द डे टुडे? टुडे इज मंडे. स्पेलिंग ऑफ मंडे. एम ओ स्लांट एन. राइट. नेक्स्ट स्लांट सी ए एन डी. A Y. Today is Monday. Today is Monday. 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 Okay. आफ्टर दैट जहां से आपकी रेड लाइन स्टार्ट हो रही है, लाइट लाइट, वहां से आप क्या लिखोगे? C डॉट W डॉट. C मीन्स क्लास. C डॉट W dot. C means class, W means work. Class work. C means class, W means work. Have you done? Yes. Today we will do sound of I. जो स्टूडेंट्स क्लास में डेली आ रहे थे ऑफलाइन, उन्होंने अब तक हमने क्या किया था? साउंड ऑफ ए and E. Sound of A, phonetic sound of A or E, A. Today we will do sound of I. Okay. Write down S. S slant O U N D sound. SOUND साउंड. आपने हर लेटर को ज्वाइन करना है, हर वर्ड के साथ उसको अटैच करना है. हमने किसी को भी बीच में गैप नहीं देना, ठीक है, और पास पास लिखना है. ओके. साउंड ऑफ
1 फिंगर का गैप देके आपने क्या लिखना है, ओ। फर्स्ट लेटर राइट इन कैपिटल, अदर लेटर्स राइट इन स्मॉल अल्फाबेट, ओके। एस ओ, सॉरी, ओ एफ ओ। नेक्स्ट आई, टुडे वी विल डू साउंड ऑफ आई, ओके। इसको हम ब्रैकेट्स में कर दें। हैव यू डन? इज दैट क्लियर एवरीवन? फर्स्ट लेटर हमने राइट इन कैपिटल, देन अदर स्मॉल लेटर्स, ओके। पी, जहां हमने पी को फिनिश किया यहीं से हम लेंगे स्लांट आई, पी आई स्लांट एन, पिन, पी आई एन, पिन। नंबर 2, पी आई एन, पिन, पी आई एन, पिन। नेक्स्ट है बी, स्टैंडिंग लाइन 1 बनाएंगे, स्टार्ट फ्रॉम फर्स्ट लाइन 1 2 3, स्टार्ट फ्रॉम रेड लाइन एंड फिनिश थर्ड लाइन, ओके। बी, writing should be neat and clean, okay. Next B, after that B, bin, B I dot slant N, bin, B I N, bin. Have you done? Yes. Number 3, P I N, pin, B I N, bin, T slant I slant N, T I N, tin, P I N, pin, B I N, B, B I E N, N, bin, P, P I E, P I N, pin, B I N, bin. T, phonetic sound of T, T, T in, tin. Have you done everyone? Yes. Number 4, S, start from first line S, C बनाओ बेटा, फिर हम क्या करेंगे, उल्टा C बनाएंगे, S, slant from third line I, S I, slant, bring back, रेड लाइन तक हमने क्या करना है, P बनाना है, P 4 लाइन्स में आएगा, 1 2 3 4, स्टार्ट फ्रॉम थर्ड लाइन एंड स्लांट हमने रेड लाइन से नीचे रेड लाइन तक फिनिश करना है, S I P, स, फोनेटिक साउंड ऑफ S, स I C, प, P को क्या बोलेंगे, प। हिंदी में अगर हम इनको प्रोनाउंस करें, S से क्या होता है, स, I से E और P, प, सिप, SIP, सिप। यस, नेक्स्ट नंबर 5, T, फर्स्ट लेटर राइट इन कैपिटल अल्फाबेट, ओके। T slant I slant bring back, TIP tip, TIP tip. नंबर 6, बेटा आपने काउंटिंग भी ऐसे सुंदर सुंदर लिखनी है, ओके। शॉर्प योर पेंसिल, अगर आपको क्या लग रहा है कि आपकी राइटिंग नीट एंड क्लीन नहीं है तो आप अपनी पेंसिल को शार्प करो बच्चे। नेक्स्ट नंबर 6,
H I स्लांट ब्रिंग बैक और क्या बनाना है हमने P H H I E P P H E P hip. Is that clear? P I N pin, B I N bin, T I N tin, S I P sip, T I P tip, H I P hip. Have you done? S first letter write in capital S. I start from third line, slant, bring back and T like this. S I E T T sit. SIT sit. Okay. PIN pin, BIN bin, TIN tin, SIP sip, TIP tip, HIP hip, SIT sit. Yes, come to the next number 8. Writing should be neat and clean. Yes. Write down H. First standing line, one more standing line and join the letters. Both lines join kar do. Okay. H. Slant from third line, I H I T slant, bring back and T HIT hit. H phonetic sound of H I E T hit. Have you done everyone? Yes, come to the next number. After two fingers gap, write down number 9. Next, write down F. Standing line, slipping to both lines. हर लाइन को बेटा अपने लाइंस के ऊपर ही चलाना है, इधर उधर टेढ़ा मेढ़ा नहीं करना। जहाँ पे आपको लाइंस लगी हुई हैं, आपको इंग्लिश की लाइंस क्यों लगी हुई हैं, आपको हिंदी की भी नोटबुक दे सकते थे, क्योंकि आपने अपनी राइटिंग को बिल्कुल स्मूथली बनाना है, नीट एंड क्लीन बनाना है। ठीक है, अब यहीं से स्लांट स्टार्ट करेंगे। F I T fit, FIT fit. Come to the next number 10. Yes. B I T bit. Have you done everyone? PIN pin, BIN bin, TIN tin, SIP sip, TIP tip, HIP hip, SIT sit, HIT hit, FIT fit or BIT bit. Do sound of I in your English notebook. Okay? इंग्लिश नोटबुक में आपने क्या करने हैं, साउंड आई की साउंड वर्ड्स 10 वर्ड्स करने हैं। ठीक है बेटा।